भाई इसमें क्या है, इसमें है गाइस, इसमें देखो मिल गया, कितना चाहिए था, 2 है 3, एक और चाहिए अपने को, थैली उठा ले चलते हैं, चलो। ये अपना बोल्ट, इसको हम पहले फटाफट फिटिंग करते हैं। ये गाइस वाली चाबी लगाते हुए अब 2 आ रहे जा रहे हैं, आ रहे हैं, जा रहे हैं, 2 अभी रेगुलर है। ये हो गया। अब इधर लगा देते हैं भाई। गाइस देख सकते हैं, लाइक करिए यार, सब्सक्राइब करिए। थोड़ा ढीला करना, इसकी वजह से थोड़ा खसक जाए, ये लग जाए। हम लोग इधर से नट लगा देते हैं। इसकी जो क्वालिटी है एकदम मस्त है यार गुरु, देख सकते हैं आप कितना मस्त डिजाइन भी है इस पर। दो चिड़िया आपस को देख रही है, बाकी ये समझ नहीं आया ये क्या चीज़ है। बाकी यहाँ यूज़ फॉर इन टाटा में ही खाली लगता है। अपनी जो आइसर आएगी, लेलन आएगी, उसमें आइसर में आइसर टाइप का लगा रहेगा, और जो लेलन आती है उसमें लेलन नहीं लिखा रहता, उसमें अपना सादा टाइप में आता है। जो छोटी गाड़ी आती है लंगटू का भाई इधर है। सलमान भाई आ गए। सलमान भैया अब इनका देख रहे थे कब से, मतलब भाषण दिए जा रहे हैं, क्या क्या बोले होंगे अभी नहीं मालूम। इसलिए मैं आ गया बोलने के लिए। अब थोड़ा मैं देता भाषण। आपका काम हो गया? हाँ नहीं, अभी हमारा काम नहीं है, सामान तो रखना है। हाँ जाइए, रख के आइए, जा रख के आ, फिर होगा, फिर बैठेंगे, जा रख के आ। ओके। अच्छा तुम्हारा क्या करना है? कोई काम है और कुछ करना है? वो बाजू भी फिटिंग करना, लेकिन वो बाजू अपना सामान जाएगा नहीं। मैं चलता हूँ दूसरा काम के लिए। जो अपना बचा कुचा दरवाजे का कवर था वो लगा दूँ। हाँ दरवाजा कवर लगा दो। मेरा लाइटर है, वो लाइटर उठा लो तो। अच्छा ये लाइटें उठा लिया जी। चलिए, ये हंस रहे हैं जैसे मुंह में लिया आवाज ही। अब हम चलते हैं इधर। बंद कर दूं? बस 4 जन आए। हमारे पास आगे ले लिया तब। आइए हमारे 4 से 1 हो गए, 250 पार हो गया है। अब हम इसको टाइट कर देते हैं, नहीं तो बाद में भूल जाएंगे। ठीक है, ये अब अपना ये डोर कवर लगा देते हैं। इसको हम लोग डोर पैड बोलते हैं, बाकी अब हम लोग शुद्ध भाषा में दरवाजे का पुट्ठा बोलते हैं। आप जो बोल लो भाई। इसको अपना अंदर आता है 2 मिनट, छोटा छोटा लॉक, छोटा ब्लॉक मिला के। रुक जा, मेरे को अंदर जाने दे, अंदर जाने दे मेरे को। ठोक देंगे से बैठ जाता है। इधर साइड पानी दिखाई, इस साइड है, ऐसे छोटा छोटा मिला के ऐसे ठोकते जाएंगे, वो बैठता जाएगा। देखो ये बैठ गया, बैठ गया। बाकी हम लोग इसमें से क्या क्या निकाले थे, पहले ये ग्लास हैंडल लगाते हुए, एक ग्लास हैंडल का ये अपना स्क्रू ड्राइवर, ओह माय गॉड, कोई बात नहीं गुरु। कहाँ गया इसके ऊपर का कवर यार? इसके बॉडी तो मिल गई, चड्डी नहीं दिख रही इसकी। ये रहा ऊपर का कवर। ये नहीं, ये रहा। तो गाइस इसको हम लॉक कर देते हैं वापिस। देख सकते हैं हम लोग लॉक कर दिए इसे। अब आरसी लॉक का कवर, आरसी लॉक का कवर लगा देते हैं। गाइस 4 लाइक हुआ। ओह नो, 4 लाइक हुआ है गाइस, देख हो तो सकते हैं। सब्सक्राइब कर लो। सब्सक्राइब करो यार। ये देखो, ये भी आरसी लॉक का